मीठा बदला और एक छोटा सा फरमाइश। छोटा खरगोश रोज स्कूल जाता, लेकिन बंदर रोज उसकी टिफिन चुरा लेता। एक दिन खरगोश ने टिफिन में सिर्फ केले रखे जो बंदर को बहुत पसंद थे। साथ में एक नोट भी रखा, ये केले तुम्हारे लिए हैं, लेकिन आओ हम दोस्त बने। बंदर मुस्कुराया, शर्मिंदा हुआ और अगले दिन टिफिन में आम लेकर आया खरगोश के लिए। अब दोनों हर दिन साथ खाते हैं, लेकिन तभी बंदर की आंखों से आंसू गिरते हैं। थम, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।